वालेकुम नाजरीन मैं सैयदा जायरा आबदी आपकी मेज़बान आज आपकी खिदमत में एक पोस्ट पेश कर रही हूँ ये ज़रा थोड़ी सी दुखी पोस्ट है कि इसका है जनरेटर से मौत शुरू करती हूँ बिसमिल्ल रन रहीम रब शरा सदरी वयसरली अमरी वाहरतम मिल्लानी यू कौली मल अल मदिन मदिन का इब्राहिम वाली इब्राहिम इनका हमीद उम्मीद अल मबारिक मदिन वदिन का मब्बारक तो इब्राहिम व आलाब्राहिमा का हमीद उम्मीद जैसा कि उनवान आप खुद ही समझ गए होंगे जनरेटर से मौत ये जो अभी हाल में दो दिन पहले हादसा पेश आया है संगीन हादसा के मशहूर और मरूफ़ शख्सियत मुल्क की मशहूर और मरूफ़ शख्सियत आमिर लियात हुसैन मरहूम के जिनको मरहूम कहने का भी दिल नहीं चाह रहा है लेकिन बहरहाल हकीक़त को तस्लीम करना पड़ेगा कि तीन दिन पहले उनकी जो पोस्ट आई थी जिसमें वो रो रहे हैं गिड़गिड़ा रहे हैं और मैंने सोचा था कि मैं उनको जब मैंने उनकी पोस्ट देखी थी तो मैंने सोचा था मैं उनसे बराह रास्त अगर रहा हो जाए तो बहुत अच्छा होगा और मैं उनसे कहूंगी आप एक दफा अस्तफार का अमल कर लीजिए तो ये सारे असर जो हैं ये आपकी जात पर से दूर हो जाएंगे जो एकदम आ गए हैं आप मुश्किल में लेकिन इसकी नौबत नहीं आ सकी और वो जहाने फानी से कूच कर गए और कुछ किया भी उन्होंने तो बड़ी तकलीफ दे सूरत हाल में कि जनरेटर के बंद होने से धुआं भरा और एक पढ़े लिखे फर्द के कमरे में धुएं के एग्जिट होने के का को कोई रास्ता नहीं था ये खास नुकता है देखिए ये कोई नई मौत नहीं हुई है इससे पाकिस्तान में सैकड़ों अमुवात हो चुकी हैं कि धुआं भर गया एक वक्त में कहीं पाँच कहीं तीन कहीं दो कहीं एक ये वाक़ पेश आते रहे हैं तो जनरेटर के इस्तेमाल में सबसे पहली चीज़ तो ये होना चाहिए कि वो कमरे में ना रखा जाए नंबर दो धुएं के अगर कहीं से धुआं आ भी रहा है चाहे कितनी शदीद सर्दी हो लेकिन कुछ ना कुछ हवा का कमरे की हवा का बाहर निकलने का बंदोबस्त होना चाहिए कई बहर उनकी कवा इसी तरीके से लिखी हुई थी अल्लाह उनकी मफफ़रत फरमाए वो एक नाब गए, रोज़गार शख्सियत थे और उन्होंने अपने अपनी जिंदगी में अगर कोई नेक काम सबसे बड़ा नेक काम जो किया वो ये किया कि आलिम ऑनलाइन जैसा एक बहुत ही शानदार तरीन प्रोग्राम तरतीब दिया जिसको कि वो खुद से कंपेयर करते थे और ये प्रोग्राम उन्होंने उस वक्त किया ऑन एयर गया जबकि हमारे वतन पर फिर वारियत की घटा टोप घटाएं छाई हुई थी उन्होंने तमाम भी फिक्र को अपने प्लेटफॉर्म पर जमा किया सबको बोलने का मौका दिया इंतहाई खुशगवार माहौल में सबको एक दूसरे से मानका मा करने की एक वो मुहैया की सहूलत मुहैया की और भाईचारे की फिजा कायम की ये उनकी जिंदगी का एक बड़ा कारनामा है वैसे उसके अलावा भी ये दीनी काम करते रहे हैं जहां तक उनकी पर्सनल लाइफ का ताल्लुक है हम में से किसी को भी हक नहीं है कि हम उसके उनके ऊपर कोई कमेंट्स पास करें ये उनका उनके खुदा का मामला है कि बड़े बड़े गुनाहगार उसके मबूद की बारगाह में जाके जब मकफरत तलब करते हैं तो वह गिरे हुओं को उठा के अपने अपनी आगोश में समेट लेता है और उनके बख्शिश का सामान करता है तो बहुत अफसोस हुआ बहुत ज्यादा अफसोस हुआ एक दिन तो लग रहा था जैसे कुछ भी न कर कहने को है न सुनने को है लेकिन आज दूसरा दिन है यहाँ पे कनाडा में उनकी वफात को तब मैं जहनी तौर से इस काबिल हो सकी के उनके अच्छे कारनामों को आपके सामने लेकर आऊँ उन्होंने अपनी जो शादियाँ की वो पहली शादी उनकी अच्छी खासे दिन चली लेकिन फिर यकीन एक रखना आ गया और वो भी अफसोस के साथ जुदा हो गई और सेकेंड वाइफ उनकी अब थर्ड वाइफ का जो फिर इसी बीच में फितना उठ गया हानिया आमिर का मुझे नहीं मालूम कि कौन सही था कौन गलत था ये इसका फ़ैसला खुदा करीम करने वाला है लेकिन अब जो सबसे आखिरी शादी थी ये इनको बहुत ज्यादा दुख दे के गुजरी और इस उम्र में जबकि पचास साल उम्र होती है इंसान की तो जहां तक मेरा अपना ख्याल है है वो ये है कि आ, मर्द हजरात जब इस उम्र में आते हैं तो उनकी औलाद इतनी बड़ी हो चुकी होती है कि जिसे कहते हैं कि आगे बुढ़ापे के सहारे तैयार होने वाले होते हैं ऐसे में अगर बेहतर यही है कि सब्र किया जाए चाहे कितना पैसा हो आप किसी भी तरीके से किसी मजबूर की मदद कर दीजिए लेकिन कोशिश कीजिए कि जो पहला घर है उसमें दरार ना आए खुदा ने आपकी कोई इजाज़त दी है शरीयत ने इजाज़त दी है मर्द को चार की लेकिन ये बेहतर होता है कहता है परवरदिगार आलम के सब्र करो तो बेहतर है चलिए इस मौजू को कीजिए अलग अब मैं बता रही हूँ जनरेटर की मौत फिर आ रही हूँ अपने मौजू पर एक जेनरेटर एक टीम गई के लेफ्टन के साहिल पर उन्होंने अपने साथ जेनरेटर भी ले गए और उन्होंने रात ढाई बजे तक हल्ला गुल्ला किया गाने सुने गाए बजाए खाने खाए और उसके बाद ढाई बजे ये जेनरेटर चला के सो गए ये गालिबा पाँच छः अफराद थे और जब सुबह हुई तो इनमें से बड़ी यानी ज़्यादा लोग मर चुके थे उनकी कज़ा उनको अपने बाजुओं में दबोच के ले गई थी नाम था जनरेटर का जनरेटर से मौत लेकिन हकीकत यह है कि कज़ा आ चुकी थी उनकी और क्या इस कज़ा से बचा जा सकता था कज़ा से तो कहीं नहीं बच सकता है मौलाए कायनात हजरत का इर्शाद है कि मौत तुम्हारे ताकुब में है तुम जहां कहीं होगे वहां वो तुमको आदा बोचेगी इसलिए कोशिश करो कि जादे जमा कर लो खाली दुनिया की फिक्र में ना रहो बल्कि जदे रह की फिक्र में भी रहो ताकि वहां पे तो आखिरत जमा हो तुम्हारा पहले से तो ये हमारे लिए लम्हे फिक्रिया है कि हम अपने बच्चों को देखें कि जनरेटर कमरे में चला रहे हैं या कमरे से बाहर चला रहे हैं अगर वो कमरे में चला रहे हैं तो उनको सहूलत से मना कर दिया जाए और बताया जाए कि ऐसी जगह जनरेटर जैनेरे, जेनरेटर नहीं चलना चाहिए जहाँ के जीरो मौजूद हो बाहर चलाओ बच्चे समझ जाते हैं बच्चों के दिल नरम होते हैं वो समझ जाते हैं और परवरदिगार आलम इस मरगे मफाजात से हम सबको महफूज व मामून रखे और हमारे हम सबके सगीरा व कबीरा गुनाहों को माफ़ करे और अल्लाह ताला आमिर लियाकत हुसैन को अपनी आगोश रहमत में समेट ले उनकी उन नेकियों के सपने में जो वो इस जहान में करके गए हैं और बाल उनके हर गुनाह को माफ़ कर दे और हर खता को माफ़ कर दे क्योंकि तू बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है और इसके साथ मैं अपनी पोस्ट तमाम करती हूँ व आखिर अलहमदिल्ला रबालमीन वसलात वसलम अरसली वा वाले तयबीन ताहरीन अपनी मेजबान को इजाजत दीजिए खुदा हाफिज फे अमान अल्लाह